देखो, इस दादी के पास दो विशाल कोबरा होते हैं। सफेद वाला कोबरा हर दिन नागमणि गिफ्ट देता है। दादी नागमणि को देखकर खुश हो जाती है, पर यह काला कोबरा दादी के लिए नागमणि गिफ्ट नहीं देता था। तो दादी काले वाले कोबरा को बाजार में बेचने ले जाती है और बाजार से एक सोने का कोबरा खरीद लाती है। बाजार वाला कोबरा दादी के लिए सोने का अंडा हर दिन देने लगता है। दादी यह देखकर बहुत खुश हो जाती है। अब दादी के पास दो सांप हो जाते हैं, पर एक दिन दादी का बाजार वाला कोबरा सफेद वाले कोबरा पर हमला कर देता है, जिससे बेचारी सफेद वाली कोबरा मर जाती है। दादी यह देखकर फूट फूट कर रोने लगती है। फिर दादी गुस्से में सोने वाले कोबरा का सूप बनाकर पी जाती है और फिर रोने लगती है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।